यह एक घटना है जिसे द विसल के नाम से जाना जाता है। तो आइए इसे सुनते हैं। रात के 12:11 पर हम 3 दोस्त जंगल के बीच फंस गए थे। मोबाइल नेटवर्क पूरी तरह बंद था, सिर्फ हवा की सिसकियां और पेड़ों की चरमराहट। तभी अचानक जंगल के भीतर से सीटी बजने की आवाज आई, कभी तेज कभी धीमी, और फिर बिल्कुल पास से मुझे एक स्थानीय आदमी की बात याद आई। जंगल में जो सीटी मारे उसका जवाब कभी मत देना। मेरा दोस्त डर के मारे चिल्ला उठा। कौन है वहां? उसी पल अंधेरे से दौड़ते हुए पैरों की आवाज आने लगी, जमीन कांपने लगी। मैंने पीछे मुड़कर देखा, एक आदमी उल्टा लटका हुआ था, बिना आंखों के, गर्दन टेढ़ी, धीरे धीरे हमारी ओर रेंगता हुआ आ रहा था। हम भागे, पर जंगल का हर रास्ता घूमकर उसी के सामने जा रहा था। अचानक मेरे बगल में खड़ा मेरा दोस्त मेरी आंखों के सामने घसीट लिया गया। उसकी चीख एक ही पल में थम गई। फिर किसी ने मेरे कान के बिल्कुल पास सीटी बजाई और बहुत धीमी आवाज में कहा, तुम तीसरे हो।